بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں، ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر، ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو بھی حق میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے. ربکم اعلم بما فی نفوسکم، رب تمہارا، رب یعنی جو ہمیں پالنے والا ہے، تو جو تمہیں پال رہا ہے، اعلم زیادہ جانتا ہے، بما فی نفوسکم، ساتھ اس کے جو تمہارے نفسوں میں ہیں، یعنی ہمارے دل میں جو بھی ہے اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں. نفرت ہے، محبت ہے، توجہ ہے، یا بیزارگی ہے، یا کیر ہے، یا لالچ ہے، یا دکھاوا ہے، یا اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم کوئی عمل کر رہے ہیں، سب کچھ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. ان تکونوا صالحین، اگر تم ہوگے نیک، یعنی نیک کس کا ہے؟ اپوزٹ آف فساد. اگر تم فساد نہیں کرو گے، نیک کام کرو گے، اوور آل اچھے انسان ہوگے، فَإِنَّهُ تو یقیناً وہ کانا ہے، لِلْأَوَّابِينَ رجوع کرنے والوں کے لیے، غفورا بخشش فرمانے والا. یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں؟ جو رجوع کرتا ہے، رجوع کرنا یعنی جو بھٹکنے کے بعد پھر واپس پلٹتا ہے، تو پھر اس کے لیے بخشش فرمانے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اب یہاں پر بخشش فرمانے والا، یعنی اچھائی میں، نیکی میں کوئی کمی کوتاہی ہو گئی ہو، اور پیچھے والدین کا ذکر آیا ہے، والدین کی خدمت میں کوئی کمی کوتاہی ہو گئی ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ بخشش جو ہے فرمانے والے ہے. کس کے لیے؟ جو اوور آل نیکی کرے. ہم کیا سمجھتے ہیں جو ہے برائی کریں گے، گناہ کریں گے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے؟ نہیں. یہاں پہ نیکی کرنے کے بعد، نیکی میں اگر کوئی کمی کوتاہی رہ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ بخشش فرمانے والے ہیں. اب آگے پھر نیکسٹ حکم کیا ہے؟ وَآتِ ذَا الْقُرْبَى، اور دو رشتہ داروں کو. رشتہ داروں میں تمام رشتہ دار آئیں گے، خونی رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار، مائکے والے رشتہ دار، سب کچھ. بیٹھیے، لسٹ بنائیے میرے رشتہ داروں میں کون کون آئیں گے. تو پھر یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ رشتہ داروں کو کیا کرو؟ دو. کیا دو؟ حقہ، حق ان کا، یعنی ان کا حق دو. یہاں پر زکوٰۃ دینے کا حکم نہیں ہے، ہمارے مال میں رشتہ داروں کا جو ہے کیا ہوتا ہے؟ حصہ ہے. ویسے بھی حدیث میں کیا آتا ہے؟ جو چاہتا ہے کہ عمر میں اور مال میں بڑھوتری ہو تو وہ بھی صلہ رحمی کرے. صلہ رحمی کا جو ہے ہم کافی پہلے لے چکے تھے، تو پھر میں یہاں پر نہیں لوں گی. والمسکینہ، اور مسکین کو. مسکین کون سے ہے؟ مسکین کون لوگ ہیں؟ جو محنت کرتے ہیں لیکن اپنی کمائی سے اپنی ضرورتوں کو پورا نہیں کر پاتے ہیں، ان کو بھی ان کا حق دو. وابن السبیل، اور مسافروں کو. مسافروں کی ہیلپ کب کرنا ہے؟ یعنی اگر وہ فقیر نہ بھی ہو، امیر بھی ہو، تو پھر ان کو ہیلپ کرنا ہے، ان کو ہر طریقے سے ہیلپ کرنا ہے، فائنینشیل ہیلپ بھی کرنا ہے، ادروائز، کیونکہ وہ مسافر ہوتے ہیں. اگر آپ کے شہر میں آئے ہیں تو آپ دیکھیے کیسے انبیاء اکرام مسافروں کو مدد کرتے تھے. ابراہیم علیہ السلام کیسے فرشتوں کو کیے، لوط علیہ السلام، حالانکہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ انسان ہے، کر کے ان کو ویلکم کیا تھا نا. تو دیکھیے انبیاء اکرام کی بھی سنت ہے، اور پھر مسافروں کو جو ہے جیسے ہیلپ کر سکتے ہیں کرنا چاہیے. ولا تو بذر تبذیرا، اور نہ تو بیجا خرچ کر، بیجا خرچ کرنا یعنی یہاں پر بیجا خرچ کرنا یعنی اسراف مت کرو. مال کو اسراف میں کیا آئے گا؟ مال کو گناہ کے کام میں نہ خرچ کرنا، لوگوں کے جو ہے حق سے روکنا. جیسے اوپر جو ہے سب کا حق، سب کے حقوق ادا کرنے کی بات آئی نا، تو ان کا حق روک کر اپنے آپ کے اوپر فضول خرچی کرنا، یا گناہ کے کاموں میں کرنا، یا اللہ کی ناراضگی میں خرچ کرنا، یہ پھر بیجا خرچ کرنا ہے. اور پھر جہاں اللہ تعالیٰ نے منع کیا، جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو،
या फिर दिखावे के लिए, बड़ा बनने के लिए, या किसी की अमानत अपने पास हो तो उसमें खयानत करना, ये सब इसमें आएगा। इन्नल मुबज़्ज़िरीना, बेशक फजूल खर्च लोग कानू है, इख्वान शयातीन, शैतानों के भाई। क्योंकि भाई भाई क्या करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। तो जो फजूल खर्च करने वाला है वो शैतान का भाई है। वह कान शैताना शैतानू, और है शैतान ली रब्बी ही, अपने रब के लिए कफूरा नाशुकरा। शैतान क्या है, उसने जो है अल्लाह ताला के हुक्म का इनकार किया, आदम अलैहिस्सलाम के सजदे से कैसे जो है मना किया और अल्लाह ताला का नाफरमान बन गया। अब माल क्या है, बहुत बड़ी नियामत है अल्लाह ताला की तरफ से, अगर उसका इंसान जो है गलत इस्तेमाल करता है तो फिर क्या हो जाता है, ना शुक्रा हो जाता है। जैसे यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं, वकान शैतानु लिरब्बिही कफूरा, अपने रब के लिए जो है शैतान क्या है, ना शुक्रा है। तो हम अगर जो है अपना माल गलत जगह इस्तेमाल करते हैं तो फिर हम भी उस माल जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है उसके शुक्रगुजार होने के बजाय ना शुक्रे हो जाते हैं। यहाँ पर आप बैठिए, सोचिए और कि मैं कहाँ कहाँ माल जो है वेस्ट करती हूँ। इसराफ में जो है दो चीज़ें आएंगी, एक तो जो है किसी का के हक से रोक लेना, दूसरा गुनाहों के काम में खर्च करना, जैसे फिल्म में, म्यूज़िक में, हराम ट्रैवलिंग में, और मज़ारों के ऊपर, बिदात में, शिर्क में, खबरों के ऊपर, पक्की खबरें बनाने में, रोमांटिक डेट्स में, या इस तरह के हराम कामों में जो है इस्तेमाल करना, ये भी जो है इसराफ होगा। उसके अलावा पर वेस्ट करना, जैसे शादियों में, बारातों में, वेस्ट ऑफ शॉपिंग, कितने लोग ऐसे होते जाते हैं सामान खरीदते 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 लाकर रख लेते हैं लेकिन उसको इस्तेमाल नहीं करते, उतने पैसे से कितने लोग का कितना भला हो सकता है, या फिर उसी माल से अल्लाह की रजामंदी के लिए हम क्या क्या नहीं कर सकते हैं, सोचिए आप लोग। इतनी लालच होती है हमें, चीजों की इतनी प्यास होती, लाते हैं कपड़े जो है भर लेते हैं, लाते हैं सामान भर लेते हैं, लाते हैं फ्रिज में इतना सब कुछ भर देते, फिर सड़ जाता है। फिर इन सब के बाद ना शुक्री इंसान करता है, एक मुतमईन जिंदगी नहीं होती, सब कुछ है, माल है, खर्च कर रहे, वेस्ट कर रहे, इसराफ कर रहे, ऐसा करके जो है इंसान क्या करता है, ना शुक्रा हो जाता है। वह इम्मा तो औरिदन्ना, और अगर तुम एराज बरतो या फिर एराज बरतना चाहो, अनहुम उनसे, यानी पीछे जिनका जिक्र हुआ है, जिसका हक अदा करना है, वालदैन, रिश्तेदार, मुसाफिर और मिस्कीन, अगर तुम जो है उनसे एराज बरतना चाहो, इब्तिगा चाहने को, रहमतिन रहमत में, रब्बी का तेरे रब की तरफ से, तरजूहां तुम उम्मीद रखते हो उसकी, फकुल तो कहो, लहुम उनसे, कौलम सूरा बात नरमी वाली या उम्दगी के साथ। यानी जरूरी नहीं है कि आपके पास इतना माल हो कि आप हर किसी को दो, अगर आप नहीं दे सकते हो, अगर आपकी इस्तेतात और हालात नहीं है, तो अल्लाह ताला की अगर रजा चाहते हो तो उनको नाइसली मना करो, प्यार से मना करो, झिड़को मत, गाली मत दो। हम में ऐसी क्या खास बात है जो अल्लाह ताला ने हमें माल दिया है, हम यहाँ हैं, हम मांगने वालों में भी हो सकते हैं, अल्लाह ना करे, तो फिर तुम जो लेने वाला है उसको नरमी से बात करो, झिड़को मत, बुरी बात मत कहो, वला तजअल यदका, और ना तुम रखो अपना हाथ, मगलूलतन बंधा हुआ, इला उनुकिका अपनी गर्दन की तरफ, यानी इससे मुराद कंजूसी है, तो तुम कंजूस मत बनो, वला तब फुतहा, और ना तू फैला दे उसको, या फिर खोल दे उसको, कुल्लल बक्ति, हर तरह फैला देना, यानी स्पेंड थ्रिफ्ट भी नहीं होना, खूब खर्च करने वाले भी नहीं होना। फतक़ुदा, तो तू बैठ जाएगा, मलूम महसूरा, मलामत ज़दा, हसरत ज़दा, यानी मॉडरेट बनो। तो अल्लाह ताला यहाँ कह रहे हैं कि ऐसा भी नहीं कि अब देखिए बाज़ वक्त लोग क्या करते हैं, नहीं नहीं इसराफ नहीं करना है करके इतनी सादी शादी, इतना वो कि किसी को खाना भी नहीं खिला रहे, किसी को बुला रहे भी नहीं, हर चीज मॉडरेशन में होनी चाहिए, क्योंकि खैरुल उमूरी औसतुहा,
सबसे बेहतरीन जो है मामला कैसा होता है, जो मॉडरेशन में होता है। इब्ने मसूद की रिवायत है, जिसने दरमियान रवि अख्तियार की वो कभी फकीर नहीं हो सकता है। ना कि खर्च करने में मॉडरेशन होना चाहिए, बल्कि सदक़े में भी एतदाल होना चाहिए, और दूसरों पे खर्च करने में भी मॉडरेशन होना चाहिए, खुद पर खर्च करने में भी होना चाहिए। जब एक सहाबी पूरे का पूरा माल जो है खर्च करना और सदक़े में देना चाहते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक तिहाई की इजाजत दी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया सबसे बेस्ट सदका कौन सा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसके बाद इंसान मोहताज ना रहे। यानी सदके में भी मॉडरेशन, खुद पर खर्च करने में भी मॉडरेशन, दूसरों पर खर्च करने में भी मॉडरेशन होना चाहिए। एक एतदाल वाला इंसान, मॉडरेशन वाला इंसान मोमिन होता है। खूब कंजूस भी नहीं होना चाहिए, खूब स्पेंडथ्रिफ्ट भी नहीं होना चाहिए। इन्ना रब्बका यबसुतु रिज़्क़, बेशक तेरा रब फैलाता है रिस्को। यानी किसी किसी को जो है अल्लाह ताला खूब रिस्क देता है, खूब माल देता है। लिमन यशाउ व यक़दिर, जिसके लिए चाहता है और तंग कर देता है। यानी किसी को अल्लाह ताला अपनी मर्जी से खूब गनी, खूब अमीर बना देता है, और किसी को क्या करता है, बहुत तंग, एक छोटा, एक मिनिमम जो है उसको वो देता है, उसके हाथ तंग होता है, छोटा सा अमाउंट उस तक पहुंचता है। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं गरीबी या अमीरी अल्लाह की वजह से, उसके इज्न से होती है। हम ये कहते हैं आज मैं मेहनत की तो आज मैं यहाँ हूँ, आज मैं ऐसा की तो, नो, ये तुम्हारी मेहनत की वजह से नहीं, अल्लाह के फजल से, अल्लाह के जो है मर्जी से है। इन्नहु कान बिइबादिही, बेशक वो है अपने बंदों के साथ खबीरन बसीरा, खबर रखने वाला, देखने वाला। यानी अल्लाह ताला जानते हैं कि तुमको कैसा रखना है दुनिया में, अमीर रखना है या गरीब रखना है, तो फिर अल्लाह ताला इस चीज की खबर रखने वाले हैं। अब आगे अल्लाह ताला फिर क्या हुक्म दे रहे हैं, वला तक्तुलू, और ना तुम कत्ल करो, औलादकुम, अपनी औलाद को, खशियत इमलाक, खौफ से मुफलसी के। यानी अब उस जमाने में भी होते थे कि लड़कियों को दफन किया जाता था, औलादों को मार दिया जाता था, लेकिन अफसोस इंडिया में या फिर आज के जमाने में, इस मॉडर्न एरा में भी ऐसा होता है। अगर हम अपने कंट्री में, इंडिया में देखेंगे, गर्ल्स वर्सेस बॉयज का जो रेशियो है, उसमें बॉयज की जो है ज्यादा वो है, तादाद है। क्यों? क्योंकि पेट में ही बच्चे को मार दिया जाता है। तो अब आप देखिए, और उसके बाद ये पिल खा लो, वो पिल खा लो, ये दवा खा लो, गिरा लो, क्योंकि नहीं भाई, बस दो ही बच्चे हैं या एक ही बच्चा है, उसकी परवरिश अच्छे करे करके औलादों को पेट में ही मार दिया जाता है। पहले तो फिर भी कुफार क्या करते थे, पैदा होने के बाद बच्चे का कत्ल करते थे, लेकिन आजकल के वालदैन बच्चा पैदा होने से पहले उसका कत्ल करने के बारे में यानी कोई अफसोस भी नहीं करते, रहम भी नहीं करते, जो दुनिया में आया भी नहीं, और अपने ही बच्चे का कत्ल कर देते हैं। किससे? मुफलिसी के डर से या फिर गरीबी के डर से। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, क्या सबसे बड़ा गुनाह क्या है? फरमाया, दूसरों को अल्लाह के बराबर करार देना, बावजूद इसके कि अल्लाह ने तुझे पैदा किया। फिर पूछा नेक्स्ट क्या है, तो अपनी औलाद को खुद कत्ल कर देना इस अंदेशे से कि रिस्क में शरीक हो जाएंगे। फिर एक और पूछा तो हमसाय की बीवी से जिना करना कहा, तो फिर ये बड़े बड़े गुनाहों में से हैं कि अपनी औलाद का कत्ल करना। नहनु नरज़ुकुहुम व इय्याकुम, हम रिज़्क़ देते हैं उनको और तुमको भी। यानी हम जो है गरीबी की डर से, मुफलिसी की डर से औलाद का कत्ल करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं हम दे रहे हैं उनको भी रिज़्क़ और तुमको भी रिज़्क़। इन क़त्लहुम काना ख़तअन कबीरा, बेशक उनका कत्ल करना है ख़ता, बहुत बड़ी। यानी जो जान बूझ कर कत्ल करता है वो बहुत बड़ी जो है, अब यहाँ पे एक होता है ख़ता फ़तहा के साथ, यहाँ पे ख़ता है जो नीचे जो है उसके कसरा है। अगर फतहा के साथ होगा तो ला इल्मी में उसमें इंटेंशनली जो है गलती नहीं होती है, लेकिन खित अन यानी जान बूझ कर विद इंटेंशन जो ये काम करता है वो बहुत बुरा काम करता है। वला तक़रबू, और न करीब जाओ। अब यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे कि करीब भी मत जाओ किसके, अज़ीना, ज़िना के। ज़िना के करीब जाना जो है पहले तो आंखों से शुरू होता था, अब तो उंगलियों से है, यानी चैटिंग से, तो वहां से शुरू होता है। उसके करीब भी मत जाओ। लोग क्या कहते हैं, ये तो ज़िना नहीं है, वो तो ज़िना नहीं है, हक कर लो, किस कर लो, और थोड़ा सा रोमांटिक डेट पे चले जाओ, घूम लो। नहीं, दिस इज ऑल गोइंग नियर टू ज़िना, देन फाइनली ज़िना हैपेंस, तो फिर ज़िना के करीब भी मत जाओ। इन्नहु काना फाहिशा, बेशक वो है बेहयाई, वसा
सबीला और बुरा रास्ता, यानी कि बहुत बुरा रास्ता है। क्यों? क्योंकि जिना एक ऐसा गुनाह है, इसके बारे में क्या फरमाया गया है, जानी जब जिना करता है तो ईमान की हालत में नहीं होता, यानी जिना करने वाला काफिर तो नहीं होता, लेकिन जो मोमेंट्स में वो जिना करता है तब जो है वो ईमान के दायरे से उस मोमेंट में बाहर होता है। वला तक्तुलुन नफ्सा, और ना तुम कत्ल करो किसी जान को, अल्लती वो जो हर्रमल्लाहु, हराम की अल्लाह ताला ने, इल्ला मगर बिल हक, साथ हक के, यानी अगर नाहक किसी का कत्ल मत करो, और जो है नाहक का कत्ल मत करो। किस किस का कत्ल जायज़ है? सबसे पहले तो जो है क्या कहते हैं, अपने इस्लाम की राह में इस्लाम इस्टेब्लिश करने के लिए जब जिहाद होता है, जिहाद में सामने जो काफिर आता है उसका कत्ल किया जा सकता है। फिर इस्लामी हुकूमत के खिलाफ अगर कोई बगावत करने वाला है तो उसका भी किया जा सकता है। खिसास यानी जान के बदले जान, मर्डरर की जान ली जा सकती है। शादीशुदा जानी, उसके लिए भी जो है स्टोनिंग टू डेथ है। और मुर्तद अगर कोई जो है काफिर हो जाए तो फिर इसके लिए भी है। एंड ऑल दिस विल बी डन अंडर इस्लामिक गवर्नमेंट, नॉट इंडिविजुअली हम अपने सतह पर या अपने उस पर जो है किसी को ये कत्ल की सजा नहीं दे सकते हैं। ये अंडर जो है इस्लामिक गवर्नमेंट, जहां पर इस्लामिक रूल नाफिज होता है, तो वहां पर जो है उसके अंडर ये सजा होगी। वमन कुतिल मज़लूमन, और जो कत्ल किया गया जुल्म के साथ, फ़क़द तो तहक़ीक़ जअलना, बनाया हमने लिवली ही उसके वली के लिए सुल्तानन हक, यानी ब्लड मनी, फला युसरिफ, तो ना ज्यादती कर या हद से बढ़, फिल कत्ल, कत्ल करने में। यानी अब ये हम पहले भी लिए थे, जान के बदले जान हो सकती है या फिर जान के बदले किसास ब्लड मनी हो सकती है। ब्लड मनी जब ले तो फिर कातिल की जान नहीं ली जाएगी। इन्नहु काना मंसूरा, बेशक वो है मदद किया हुआ। वला तक़रबु, और ना तुम करीब जाओ, माल यतीमी, यतीम के माल के, इल्ला बिल्लती, मगर साथ उस तरीके के ही, अहसन, वो ज्यादा अच्छा है। यानी यतीम के माल के अगर करीब भी जाना है तो फिर केयर टेकिंग के लिए, हिफाजत के लिए, उस माल को बढ़ाकर जो है उसको मल्टीप्लाई, जैसे कि आप कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं, उस अच्छी नीयत से आप जा सकते हैं, लेकिन खाने के लिए, उसे नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं जा सकते। हत्ता या बलुगा, यहां तक कि वो पहुंच जाए, अशुद्ध, अपनी जवानी को, यानी मैच्योरिटी को, अपना जो है माल संभाल ले, उस एज तक वो पहुंच जाए, तब तक तुम उसके यतीम के माल की हिफाजत करो। व औफू बिल अहदी, और पूरा करो अहद को, इन्नल अहद काना मसूला, क्योंकि अहद है पूछा जाने वाला। यानी अहद हम रोजमर्रा बहुत सारे करते हैं, एक तो अल्लाह ताला से भी बहुत सारे हमारे वादे होते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह जो हमारा वादा है, और उसके अलावा भी जैसे हम इस्लाम के अंदर एंटर होते हैं तो बहुत सारे अल्लाह ताला से अहद होते हैं, फिर उसके बाद बंदों से होते हैं हमारे अहद, रोजमर्रा बिजनेस में, शादी इटसेल्फ इज अ कॉन्ट्रैक्ट, कुछ रिटन अहद होते हैं, कुछ वर्बल होते हैं, कर्ज को लेकर होते हैं। तो सारे अहदों को और वादों को पूरा करो, उसके बारे में जो है पूछा जाएगा। यहाँ पर जो है ऊपर कत्ल का जो है वो आया था, जिक्र आया था, वहां पर एक दो अहादीस जो है मैं बोलना चाहूंगी। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क़यामत के दिन सबसे पहले खून का बदला होगा, यानी सबसे पहले जो है अगर किसी का कत्ल किया गया तो फिर उसका बदला लिया जाएगा। और फिर बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह के नजर में मोमिन का नाहक कत्ल के मुकाबले में सारी दुनिया का फना हो जाना हकीर है। यानी एक मोमिन का नाहक अगर कोई कत्ल करे तो सारी दुनिया फना हो जाए, उसके बराबर है। वह औफुल कैला इज़ा किल्तुम, और पूरा करो नाप जब नापो तुम, यानी लेने वाला नहीं बल्कि देने वाले को अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अच्छा ठीक है, और क्या जो ले रहा है माल वो तो नहीं देख रहा है कि तुम क्या डंडी मार रहे हो, तुम कमी कर रहे हो, लेकिन अल्लाह ताला तो देख रहे हैं ना। तो जब तुम नाप करके दो सामान तो फिर उसको पूरा करो, वजीनु और तोलो, बिल किस्तासी साथ तराजू के, अल मुस्तकीम सीधी या दुरुस्त, यानी परफेक्टली सही तरीके से तोल कर दो, जालिक खैरुन व अहसनु, ये बेहतर है और अच्छा है, तअवीला अंजाम के एतबार से। कैसे? एक तो आखरत के एतबार से भी है, ये जो है ईमान की निशानी भी है, इसका तुमको अज्र भी मिलेगा, और दूसरा फिर क्या होगा, जब हम ईमानदारी से बिजनेस करेंगे तो डेफिनेटली हमारे कस्टमर्स बढ़ेंगे और जो है लोगों को बिजनेस में भरोसा आएगा। वला तक फू, और ना पीछे पड़ो, मालैसा, जो नहीं, लक तेरे लिए भी, इसका इल्मुन इल्म, यानी कोई इंसान अच्छा यहाँ पर क्या है, ना पीछे पड़ो जो नहीं तेरे लिए इसका इल्म, यानी इसमें बहुत सारी चीजें आती है।
एक तो कोई कोई इंसान के पीछे अंधाधुंध नहीं भागना है, जैसे कोई लीडर है, कोई इमाम है या कोई इन्फ्लुएंसर है, तो उसको आंख बंद करके तुमको इल्म नहीं है तो उसके पीछे मत भागो। और दूसरा जो है जिसका इल्म नहीं, यानी कुरान और अहादीस में जो चीज़ नहीं है, जिसका इल्म नहीं, जिसकी दलील नहीं, उसके पीछे मत भागो। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि किसी की तफ्तीश मत करो कि फुला का जो है फुला का मामला क्या है, शायद फुला का किसी के साथ चक्कर है या फुला किसी की नीयत क्या है, तो जिसका तुम्हें इल्म नहीं तो उसके पीछे मत भागो। और फिर इसका मतलब ये भी होता है कि जो तुमसे ताल्लुक नहीं उसके पीछे मत भागो, इनकी बात में ना अड़ाना, उनके बात में जो है अपना वो करना नहीं। फिर उसमें ये भी है कि दीनी बातों में बेसर पैर की बातें जो है नहीं करना है, यानी जिसका इल्म नहीं है, जो कुरान और हदीस में बेकार बहसों में नहीं पढ़ना है, और गैबी हकीकतों के बारे में फलसफे नहीं बनाना है, जैसे कभी जिन्नात की स्टोरी, कभी फरिश्तों की स्टोरी, कभी जन्नत जहन्नम की स्टोरी, कभी जो है इस तरह जो है बेकार के अपने मनगढ़ंत कहानियां जो है नहीं बनाना है। उसके अलावा बदगुमानी नहीं करना है, किसी के बारे में इल्जाम तराशी नहीं करना है, किसी के बारे में दिल से स्टोरीज बनाकर जो है नहीं फैलाना है, ये सारी चीजें नहीं करना है। इन समा बेशक कान, यानी जो सुनते हैं, वल्बसरा और आंख जो किसी की जासूसी करते हैं या बुरा जो है देख वो करते हैं, वल्फुआदा और दिल जो दिल में तुम लोगों के खिलाफ प्लान बनाते हो, कुल्लु उलाइक काना अनहु मसूला, ये सब है उनके बारे में सवाल किया जाने वाला। वला तमशी, और न तुम चलो, फिल अर्दी, जमीन में, मरोहा अकड़ कर, यानी अल्लाह ताला के यहाँ पर कह रहे हैं अकड़ कर जमीन में मत चलो, प्राउडली मत चलो, मोमिन इज ऑलवेज हम्बल, इन्नक लंग तखरीका, क्योंकि तुम हरगिज नहीं फाड़ सकते अल अर्दा जमीन को, वलंग तब लुगा और हरगिज नहीं पहुंच सकते अल जिबाला पहाड़ों को, पूला ऊंचाई में, यानी अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम क्या जो है जमीन को फाड़ सकते हो या पहाड़ों की ऊंचाई को पहुंच सकते हो, क्यों तुमको इतना फख्र है, क्यों तुमको इतना अपने आप के ऊपर गुरूर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह ताला ने मुझ पर वही भेजी है कि बाहम तवाज़ु इख्तियार करो, कोई किसी पर फख्र ना करे और ना कोई किसी पर ज्यादती करे, यानी किसी के ऊपर अपने अपने आप को जो है प्राउड नहीं फील करना है। सही मुस्लिम की हदीस इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसके दिल में जर्रा बराबर भी, जर्रा ने आटम या उससे भी छोटा, वो जर्रा बराबर ही तकबर हो, जन्नत में नहीं दाखिल होगा। तकबर का क्या मतलब है? दूसरों को हकीर समझना। और एक और हदीस में आता है कयामत के दिन चूटियों की तरह उठाए जाएंगे, बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर अपने आप को बड़ा समझते थे, अल्लाह ताला वहां पे छोटा करके उठाएंगे। और फकर, जिस दिल में फकर गुरूर दाखिल हो जाता है तो फिर इट एट द टाइम, उसी वक्त क्या जो है, इट इफेक्ट द वे वी टॉक, द वे वी एक्ट, द वे वी ट्रीट अदर्स एंड द वे वी बिहेव विद अदर्स, ये सारे चीजों के ऊपर जो है इसका असर होता है। और फकर की वजह से इंसान अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है, अमल में कोताही करता है अपने, क्योंकि बढ़ाई जो है जब इंसान की होती है सबको छोटा समझ, मैं क्यों करूं, मैं क्यों इबादत करूं, मैं क्यों झुकूं, इस तरह का रवैया होता है, फिर अल्लाह ताला की इबादत से भी फकर के बाद दूर हो जाता है इंसान। कुल्लु ज़ालिका काना सय्युहु, सब ये है उसकी बुराई, यानी जो पीछे गुजरे हैं तमाम चीजें जो है बुराई है, इंद रब्बिका, नजदीक तेरे रब के, मकरूहा, मकरूह नापसंदीदा, ज़ालिका मिम्मा औहा, ये उसमें से है जो वही की इलैका, तेरी तरफ, रब्बुका, तेरे रब ने, मिनल हिकमती, हिकमत में से, यानी ये सब जो बातें हैं, नंबर वन एक तो हिकमत के ऊपर बेस्ड है, क्योंकि इसमें इंसान की खैर ख्वाही और कामयाबी है दुनिया की भी और आखिरत की, और ये जो है क्या कहते हैं अपने हिकमत वाली बातें हैं, तो ऐसा रवैया करना हिकमत का जो है मुजाहिरा भी होता है। वला तजअल मअल्लाहि, और ना तू बना अल्लाह के साथ, इलाहन आखरा, कोई दूसरा इलाह, फतुलका, तो तू डाल दिया जाएगा, फी जहन्नम, जहन्नम में, मलूमन, मलामत किया हुआ, मदहूरा, रहमत से दूर।
अफअफाकुम, क्या भला चुन लिया तुमको, यानी सेलेक्ट कर लिया तुमको, रब्बुकुम तुम्हारे रब ने, बिल बनीना बेटों के साथ, यानी तुम्हारे लिए तो तुम बेटों को पसंद कर लेते हो, वत्तखज़ और बना ले मिनल मलाइकता फरिश्तों में से इनासा लड़कियां, यानी अपने लिए, अहले अरब क्या करते थे, अल्लाह ताला की बेटियां फरिश्तों को मानते थे, तो अल्लाह ताला के लिए जो है तुम बेटियां चुने हो और खुद के लिए बेटों को पसंद करे हो, इन्नकुम बेशक तुम लतकुलूना अलबत्ता तुम कहते हो, कौलन अजीमा बात बहुत बड़ी, यानी ऐसे बेटियों वाली बात बहुत बड़ी गुस्ताखी अल्लाह की शान में तुम करते हो, जब अल्लाह ताला सबको औलाद देने वाले है, अल्लाह ताला बेनियाज है, तो अल्लाह ताला को औलाद की क्या जरूरत है। और बेटी होना इंसान क्या करता है, उस जमाने में भी शर्म की बात समझता था और आज भी जो है शर्म की बात समझता है, तो मुशरिकीन मक्का में और हमें कोई फर्क नहीं कि हम भी बेटियों को जो है अगर शर्म की बात समझते हैं, तो अल्लाह ताला कह रहे तुम तो जो शर्म की बात है वो अपने लिए नहीं अल्लाह के लिए पसंद किए और खुद के लिए बेटे पसंद किए, और फिर ये कितनी बहुत बड़ी बात है जो तुम कहते हो कि अल्लाह ताला की औलाद है, जबकि अल्लाह ताला को औलाद की जरूरत नहीं है। वलकद सर्रफना, और अलबत्ता तहकीर फेर कर लाए हम फी हाज़ल कुरआनी, इस कुरान में, लियज़क्करू ताकि वो नसीहत पकड़े, यानी अल्लाह ताला फेर कर कभी हिकमत से, कभी अहकामात से, कभी मिसालों से, टॉपिक्स भी चेंज करते हैं, बात भी चेंज करते हैं, लिहाज भी चेंज करते हैं, नसीहतें वही है, स्पेशली ये बात कि अल्लाह ताला को बिल्कुल औलाद की जरूरत नहीं, ये भी डिफरेंट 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 तरीके से अल्लाह ताला ने तुमको समझाया, और अल्लाह ताला बातों को फिर अब आप देखिए, नसीहतें हैं, अहकामात हैं, सब चीज़ें रिपीट होती है, लेकिन हमेशा एक डिफरेंट स्टाइल से जो है हमारे सामने आती है। क्यों अल्लाह ताला फेर कर अगेन एंड अगेन एक बात को बार बार कुरान में बताते हैं, क्योंकि इंसान जो है भूलने वाला होता है। पहले देखिए फर्स्ट पारे में है कुछ अहकामात पड़े, फिर एक दो तीन पारों के बाद फिर वो बात आती है, हम फिर रिवाइज करते हैं, तो रिविजन जब होता है तो फिर उसके दिमाग में अच्छी तरीके से बैठ जाती है, फिर इंसान का हालात मूड ये सब कुछ भी बदलते रहते हैं, तो फिर उनमें कहीं कोई बातें जो है हालात और मूड की हिसाब से जहन में रह जाती है, कुछ निकल जाती है, तो जब रिपीट होती है फेर कर अलग अलग तरीके से आती है, तो फिर हमारे जहन नशी हो जाती है, और फिर डिफरेंट स्टाइल में जो है एक ही बात कही जाती है, तो अलग अलग स्टाइल में कहने से भी जो है उसका असर हमारे ऊपर अलग अलग होता है, और फिर हमारे जहन में अच्छी तरीके से बैठ जाती है। वमा यजीदू, और नहीं बढ़ाता उनको इल्ला नफूरा मगर भागने में। यहाँ पर देखिए कितने उसका हुक्म आया, सबसे पहले शिर्क मत करो, दूसरा वालदेन के साथ एहसान करो, उनको उफ भी नहीं करो, उनके साथ इज्जत वाली बात करो, उनको हेल्प भी करो, उनके लिए दुआ भी करो, फिर रिश्तेदार मिस्कीन मुसाफिर का हक अदा करो, फजूल खर्च हरगिज मत करो, फजूल खर्च करने वाले शैतान के भाई है, और अगर तुम किसी को नहीं दे सकते हो, उनका हक नहीं अदा कर सकते हो, तो नरमी वाली बात करो, हाथ तंग भी मत करो, कंजूसी भी मत करो, और बहुत ज्यादा स्पेंड्रिफ्ट भी मत हो, मुफलिसी के डर से औलाद का कत्ल मत करो, जिना के करीब भी मत जाओ, और किसी के को जो है जानबूझकर कत्ल मत करो। ये तमाम अहकामात जो है इन पिछली आयतों में आए। कुल लौ काना माहु, कह दीजिए अगर होते उसके साथ, यानी अल्लाह ताला के साथ, आलिहतुन कुछ इलाह, कमा यकुलूना जैसे कि वो कहते हैं, यानी जैसे कि मुशरिकीन मक्का कहते हैं अल्लाह ताला के साथ दूसरे शरीक है, इज़ल लबतगौ तब वो तला करते, अरे दूसरे इलाह क्या करते, दूसरे इलाह भी तो सुपर पावर्स होते ना, तो वो तलाश करते इलाह दिल अर्शी सबीला, तरफ अर्श वाले के रास्ता, यानी अगर दूसरे सुपर पावर्स दूसरे इलाह होते तो फिर वो अल्लाह ताला के पास अपना रास्ता बनाकर अर्श को कब्जा करना चाहते, अल्लाह ताला के अर्श के ऊपर कब्जा कर लेते, अगर ऐसा होता तो इतना पीसफुली ये कायनात का निजाम नहीं चलता था, ये सब पीसफुली चल रहा है, ये दलील है कि देयर इज ओनली वन सुपर पावर हु इज कंट्रोलिंग एंड दैट इज अल्लाह सुभानहू व तआला, सुभानहू पाक है वो, यानी कोई शरीक नहीं है, कोई औलाद नहीं है, वो अकेला सुपर पावर है, वो तआला और बुलंद है, ना सबसे बड़ा है, जो सब कुछ कंट्रोल कर रहा है। अम्मा यकुलूना, वो है उससे जो कहते हैं, उलुवन कबीरा बुलंदी बहुत ज्यादा, ने अल्लाह ताला के कोई हेल्पर्स नहीं है, कोई शरीक नहीं है, अल्लाह ताला जो ये बड़ी बड़ी बातें करते हैं उन सब से भी अल्लाह ताला बहुत बड़े हैं, बहुत पाक है। दुनिया में देखिए आप अगर एक बादशाह है तो फिर चलेगा, एक से ज्यादा बादशाह होंगे तो क्या होंगे, जंग होंगे, जंगल में भी एक ही शेर होता है, जिस जंगल में एक शेर होता है वो दूसरे शेरों को वहां पर अलाउ नहीं करता, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में
भी एक ही बॉस होता है, अगर एक बॉस नहीं बहुत सारे बॉसेस होंगे तो फिर वहां पर पीसफुली काम नहीं हो सकता है। अगर मोर देन वन सुपर पावर्स कायनात में होते तो फिर आपस में लड़ाई होती, इस तरह जो है ये पॉसिबल ही नहीं है। तो सब्बिहु लहु समावात, तो तस्बीह कर रहे हैं उसके लिए आसमान, अस्सबउ सात, वल अर्दु और जमीन, यानी अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि सात आसमान और जमीन अल्लाह ताला की तस्बीह बयान कर रहे हैं। वमन और जो फी हिन्ना उनके अंदर है, यानी आसमान और जमीन में जितने चीजें हैं सब कुछ, जितनी अल्लाह ताला की क्रिएशंस है सब कुछ अल्लाह ताला की तस्बीह बयान कर रहे हैं। वह इम मिन शैइन और नहीं कोई चीज, इल्ला युसब्बिहु मगर तस्बीह बयान कर रही, बिहम्दिही साथ उसके हम्द के, यानी सुबहान अल्लाह तस्बीह बयान कर रही है साथ हम्द के, सुबहान अल्लाह भी और अल्हम्दुलिल्लाह भी। और सुबहान अल्लाह क्या है कि अल्लाह ताला डिफेक्टलेस है, पाक है, और अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ और शुक्र भी दोनों कर रहे हैं। और वला किल्ला तफ कहूना, लेकिन नहीं तुम समझते तस्बीह हम उनकी तस्बीह को, हम जो है अल्लाह ताला की दूसरी जो क्रिएशंस है उनकी तस्बीह नहीं समझते हैं, क्योंकि हमारा इल्म लिमिटेड है, उनका स्टाइल डिफरेंट है, वो हमारी तरह शायद मुसल्लों से या जबान से नहीं करते, उनकी उनकी जो है शायद वो डिफरेंट है, लैंग्वेज डिफरेंट है, तरीका डिफरेंट है, लेकिन सारे लिविंग नॉन लिविंग एनिमल सब कुछ जो है क्या कर रहे हैं अल्लाह ताला की तस्बीह बयान कर रहे हैं। इसीलिए तो कयामत के दिन सारी चीजें गवाही भी देंगे। अगर हमको उनकी तस्बीह सुनाई नहीं दे रही है तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो लोग तस्बीह नहीं कर रहे। अब एक एटम है हमको तो दिखाई तो नहीं देता, उसमें इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट हमको दिखाई तो नहीं देता, इट डजंट मीन कि इलेक्ट्रॉन मूव नहीं हो रहा है, हो रहा है वो हकीकत है। उसी तरह उनकी तस्बीह भी हो रही है, चल रही है, लेकिन हमको समझ नहीं आ रही है। तस्बीह के जो है बहुत सारे मायने आते हैं, एक तो पाकी बयान करना जैसे सुबहान अल्लाह है जबान से, दूसरा तेजी से हरकत करना वो भी जो है तस्बीह करने में आता है मायने उसके। तो अब आप देखिए हर चीज मूव हो रही है, जैसे इवन जो है हर एक मैटर में एटम जैसा है, एटम के अंदर जो है इलेक्ट्रॉन का जो मूवमेंट हो रहा है, तो एवरीथिंग इज मूविंग। तो ये भी है, मसरूफ रहने के भी आते हैं कि मसरूफ रहना है, यानी अल्लाह ताला ने जिस चीज को का वजूद जो मकसद के लिए जो है रखा है उसको पूरा करना। जैसे एक बेकार सी घास अगर हम देखेंगे उसका भी मकसद है, पर्पस ऑफ क्रिएशन है, क्या है, सॉइल एरोजन होता है, जानवर चरते हैं, ये पूरी एक साइकिल है। उसी तरह जो है जैसे सूरज है उसका भी एक पर्पस ऑफ क्रिएशन है, तो हर कोई अपना जो वजूद जो उसका है उसका क्रिएशन का जो मकसद है वो पूरा कर रहे हैं। उसके अलावा पर भी जो है आवाज से तस्बीह करना, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे भी जो है बहुत सारी चीजें आई थी। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से जो है वो थी, देखिए खजूर के पेड़ रो रहा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो किए थे, तो फिर मट्टी हाथ में लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार उसकी भी तस्बीह की बात की थी। फिर अब्दुल्लाह बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने में से आपकी तस्बीह की आवाज़ जो है उसका भी बयान किया। फिर पत्थर आपको सलाम करते इसका भी जो है के बारे में आता है। इस तरह नॉन लिविंग थिंग भी जो है तस्बीह कर रहे हैं, लेकिन उनकी तस्बीह जो है हमको समझ में नहीं आती है। इन्नहु काना हलीमन, बेशक वो है बुर्दबार, गफूरा बख्शने वाला, यानी सारी मखलूक तस्बीह कर रही है, लेकिन ए इंसान तुम क्या कर रहे हो, तुम क्यों तस्बीह नहीं कर रहे हो, तुम क्यों अल्लाह ताला की वो नहीं कर रहे हो, झुक नहीं रहे हो। और फिर यहाँ पर हर कोई मसरूफ है अपने पर्पस ऑफ क्रिएशन में, व्हाट इज योर पर्पस ऑफ क्रिएशन, वमा खलकतल जिन्न वल इंसाना इल्ला लियअबुदून, तुम क्या वो भूल गए हो, सारी कायनात मसरूफ है अपने पर्पस ऑफ क्रिएशन में एक्सेप्ट इंसान, फिर भी अल्लाह ताला हलीमन गफूरा है कि वो बख्शने वाला है। तो तुम अभी भी सुधर जाओ, तुम अभी भी क्या करो, अल्लाह के सामने झुक जाओ। आखिर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो यूट्यूब पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। बिज़िक्रिल्लाहि तर्तहुल क़ुलूब व तन्ज़ाहुल मज़ाइब वल कुरूब।